रमज़ान में रोज़ा रख के ना सबको यही माइंड में होता है कि आज इफ्तारी में क्या बनेगा। रोज़ रोज़ नई नई चीज़ें बनाते हैं, लेकिन फिर भी यही इंटरनेट से, इंस्टाग्राम से आपको यकीनन रेसिपीज़ ढूंढनी पड़ती होंगी कि आज नया क्या ट्राई करें, नया क्या बनाएं। और आज अपने मेन्यू में आप ऐड करें मलाई चिकन रोल। इसे बनाना बहुत ही ईजी है। पहले आपने जिंजर गार्लिक और अनियन को ऑयल में सौते कर लेना है। आप चाहें तो बटर भी यूज़ कर सकते हैं। जिंजर गार्लिक के बाद आपने इसमें बारीक बारीक कट किया हुआ अनियन ऐड कर देना है। 1 आध मिनट अनियन को कुक कर लेना है। अनियन पाउडर ना यूज़ करें, अनियन ही ऐड करें, उसका ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आता है। उसके बाद बारीक बारीक कटा हुआ चिकन ऐड कर देना है। आप चाहें तो चिकन का कीमा भी यूज़ कर सकते हैं। और अभी आपने चिकन को अच्छे से कुक कर लेना है। चिकन कुक करने के साथ साथ ही आपने इसमें स्पाइसेस भी सारे ऐड कर लेने हैं। सारे बेसिक स्पाइसेस हैं जो कि हम रेगुलर हमारे खानों में इस्तेमाल करते हैं, जिसमें सबसे पहले जाएगा नमक। नमक के बाद इसमें जाएगा कुटी हुई लाल मिर्च, थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर, थोड़ी सी काली मिर्च, थोड़ा सा इसमें धनिया पाउडर ऐड कर देना है। और थोड़ा सा गरम मसाला ऐड करने के बाद आपने इसमें हल्दी पाउडर ऐड कर देना है। अच्छे से आपने इसको मिक्स कर लेना है। जब चिकन अच्छी तरह से भुन जाएगा और सारे स्पाइसेस इसमें अच्छे पक जाएंगे, तो फिर इसके बाद आपने इसमें आधा चम्मच मैदा ऐड कर देना है। मैदा इसलिए ऐड करना है कि इसमें हमने बिल्कुल हल्की सी ग्रेवी प्रिपेयर करनी है, क्योंकि चिकन जो है वो काफ़ी ड्राई हो जाता है भूनने के बाद। तो जब इसके हम रोल में स्टफिंग करेंगे ना, जब हम इसकी बाइट लेंगे तो फिर चिकन हमारा उसमें से गिरना स्टार्ट हो जाएगा। इसलिए हम इसकी बाइंडिंग के लिए मैदा और उसके बाद इसमें मिल्क ऐड करेंगे, तो इसकी बड़ी अच्छी थिक सी सॉस इसमें बन जाएगी, जिसकी वजह से चिकन जो है ना वो हमारा बाइंड हो जाएगा। और इसके बाद इसमें 3 से 4 चम्मच आपने क्रीम ऐड कर देना है। क्रीम अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप इसमें घर की जो दूध की मलाई होती है वो भी ऐड कर सकते हैं, उससे भी काफ़ी अच्छा क्रीमी फ्लेवर आ जाता है। और इसके बाद आपने इसे अच्छे से कुक कर लेना है, और बहुत ज़्यादा थिक नहीं करना। ये देखिए कंसिस्टेंसी आप चेक कर लें, इतनी कंसिस्टेंसी आपने रखनी है, क्योंकि ये जब ठंडा होगा ना तो ये थिक हो जाएगा। और जब ठंडा होगा उसके बाद इसमें आपने धनिया ऐड कर देना है। आई बिलीव गरम में अगर धनिया ऐड करते हैं ना तो धनिया थोड़ा ब्लैक हो जाता है, तो अगर आप ठंडा करके इसमें धनिया ऐड करेंगे ना तो धनिया का कलर बड़ा अच्छा फ्रेश रहेगा। और जब हम ये रोल फोल्ड करेंगे तो इसको सील करने के लिए हमें एक स्लरी चाहिए। मैदे में आपने थोड़ा सा वाटर ऐड करने के बाद इस तरह से आपने इसकी एक स्लरी प्रिपेयर कर लेनी है। अभी जो ट्रायंगल शेप की हमारे पास शीट्स आती हैं ना रोल बनाने के लिए, आपने वो यूज़ करनी है। और जब भी आपने बनानी है कम से कम 1 से 1.5 घंटा पहले फ्रीज़र से निकाल के रख दें, ताकि वो सारी अलग अलग हो जाए। और अगर कभी आप भूल जाए ना फ्रीज़र से निकालना, तो आप इसको फ्रीज़र से निकाल के थोड़ी देर के लिए माइक्रोवेव कर लें। 2 से 3 मिनट आप माइक्रोवेव करेंगे ना तो ये बड़ी अच्छी अलग अलग हो जाएंगी। घंटा डेढ़ पहले निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। समटाइम्स ऐसा होता है हम भूल जाते हैं और जब निकालते हैं ना वो अच्छे से फुली नहीं होती, लेकिन हम फिर भी ट्राई करते रहते हैं कि शायद ये शीट्स अलग हो जाएं तो हम यूज़ कर लें, तो जिसकी वजह से शीट्स जो है ना वो ख़राब हो जाती हैं। अच्छा, ये रोल आप 2 तरीके से फ़ोल्ड कर सकते हैं। एक वो जो मैंने डायगोनल शेप में रख के फ़ोल्ड किया उस तरीके से भी फ़ोल्ड कर सकते हैं, और इस तरह से पहले सारी साइड सील करके आप इसको रोल करते जाएं, और लास्ट पे बिल्कुल अपनी स्लरी लगाने के बाद इसको आप साइड से इस तरह से चिपका के बंद कर दें। दोनों ही तरीके अच्छे हैं, क्योंकि अभी हमने इसके ऊपर ब्रेड क्रम्स की कोटिंग कर लेनी है, तो थोड़ा बहुत किनारा इसका साइड पे रह भी जाएगा ना तो वो ब्रेड क्रम्स की वजह से सारा कवर हो जाएगा और इसमें ऑयल बिल्कुल भी नहीं जाएगा। तो बस आपने इस तरह से सारे रोल को फोल्ड करके एक ही दफ़ा प्रिपेयर कर लेना है, ताकि आप एक ही दफ़ा इस पर ब्रेड क्रम्स की कोटिंग करके फ्राई कर सकें। और जो ब्रेड क्रम्स कोटिंग के लिए यूज़ करनी है इसमें आपने थोड़ा सा मैदा भी ऐड कर लेना है। उसके बाद नमक, मिक्स हर्ब्स ऐड करने के बाद इसको मिक्स कर लेना है। मैदा इसलिए ऐड करना है कि कवरेज एक तो अच्छे से हो जाएगी, दूसरा ब्रेड क्रम्स डालने से फ़ौरन ही ब्राउन होना स्टार्ट हो जाते हैं और इतने ज़्यादा क्रिस्पी नहीं रहते। लेकिन अगर आप इसमें मैदा ऐड करेंगे ना तो काफ़ी अच्छे क्रिस्पी फ्राई हो जाते हैं। और इसमें मैंने थोड़े से चिली फ्लेक्स भी ऐड किए हैं। आप थोड़ा स्पाइसी पसंद करते हैं तो ऐड करें, नहीं करते तो फिर इसको आप स्किप भी कर सकते हैं। और जो अभी रोल बनाया है इसको सिंपली आपने अंडे में कोट करने के बाद ब्रेड क्रम्स में कोट कर लेना है। और अगर आप थिक कोटिंग पसंद करते हैं ना तो चाहें तो डबल कोटिंग भी कर सकते हैं। मतलब पहले एग में रोल करने के बाद आपने इस पर ब्रेड क्रम्स लगाने हैं, फिर दोबारा से इसको एग वॉश लगाने के बाद फिर से आपने इसको ब्रेड क्रम्स लगा देने हैं। तो इस तरह से आप इसकी डबल कोटिंग कर लेंगे। और बस कोटिंग करने के बाद आप इस स्टेज पे इसे फ्रीज़ भी कर सकते हैं, और फ्रेशली खाना चाहें तो बस आपने इसे डीप फ्राई कर लेना है। अगर एयर फ्राई यूज़ करते हैं तो एयर फ्राई कर लें, बड़े अच्छे बड़े क्रिस्पी बनते हैं। आप ये ज़रूर ट्राई करें। इसके अलावा और भी काफ़ी रमज़ान रेसिपीज़ मैं ऑलरेडी आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, आप चाहें तो मेरी प्रोफाइल में चेक कर सकते हैं। और ये क्रिस्पी से चिकन रोल फ्राई करने के बाद इसे अपनी पसंद की किसी भी सॉस के साथ सर्व करें एंड एंजॉय।